यू नो दैट रशियन फाइटर्स अग्रेसिवली हंट US ड्रोन नियर क्रीमिया. मॉस्को चैलेंजेस डायरेक्ट US पार्टिसिपेशन इन यूक्रेन वॉर. इट मीन दैट रशिया हैज स्टार्टेड चैलेंजिंग US पार्टिसिपेटिंग इन द कॉन्फ्लिक्ट इन यूक्रेन, इंक्रीजिंग द लाइकलीहुड ऑफ एन अनकंट्रोल्ड एस्केलेशन. द US हैज बीन पार्टिसिपेटिंग इन द यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट सिंस 2014. Much of the US participation is direct, but some participation is through proxy vessel strait in NATO, including former great powers UK, France, Germany. In the following text, a reference to the US implies the US and its NATO proxies. Existing US participation, there are two kind of things. One kind of things peace, second one is war. Without officially putting boost the ground in Ukraine, the US is participating in practically all the aspects of the conflict, including weapons, ammunition supply, airborne air surveillance using E-3 AWACS, AWACS, airborne and space-based ISR communication, command and control, live data link streaming to air defense system during active operations, British, French and US service personnel are stationed at Ukrainian air and naval bases, operating drone programming weapons such as JDAM, glide bombs, Storm Shadow and Scalp missiles, operating AD systems such as Patriot and NASAMS, and operating maritime and airborne drones. The diversity of weapon systems include into armed forces of Ukraine, AFU, and short span of time in which they have been included makes it highly likely that most high technology weapon system operationally deployed within Ukraine territory are manned by US NATO personnel. It is also highly likely that the weapon system continue to be in a inventory of the supply nation even after they are operationally deployed in Ukraine. Such an arrangement would simplify the provisioning of spares for the weapon systems from the donor owner country. Transfer of the weapon system to Ukraine and provisioning for the spares would be a logistic nightmare that Ukraine would need a lot of trained manpower to handle, manpower that it likely doesn't have. There is also question for trust in the logistics management, knowing the Ukrainian proactivity for correction. Besides bar fighters deployed in Ukraine, thousands of offshore US service personnel stationed in the US and other NATO nations are actively participating in the conflict, analyzing large volumes of data streaming in the form of US Topaz radar imaging and crystal option satellites and drones, Global and Hawk and MQ-9 Raptor. Ukraine focus on Crimea. Following the failure of its counter offensive launched on June 4 to make a rapid headway, Ukraine had focused on maritime and airborne drone attacks on Crimea in a seemingly separate effort to keep the morale of its force and citizens high. This is very important. Jai Hind, Jai Bharat. United States Congress clears historical deal to jointly make jet engines for Indian Air Force. In a big boost to Indian-American defense cooperation,
The US Congress approved of the deal between GE Aerospace and Hindustan Aeronautics to produce F-414 fighter jets engines for the Indian Air Force. Everybody know that in a major push for Indian-US United States defense cooperation, the United States Congress cleared GE Aerospace agreement with state-owned Hindustan Aeronautics Limited to produce fighter jet engine for the Indian Air Force. You know that the deal was stuck between India and US during Prime Minister Narendra Modi state visit to the United States in June. Now, the US Congress has given its nod to Biden administration to pursue the GE jet engine deal with India, paving the way for the implementation of agreement with Hindustan Aeronautics Limited that includes unprecedented technology transfer, manufacturing of the jet engines in India, the licensing arrangement. आर्टिकल 370 से संबंधित एक बहुत बड़ी बहस चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, और इसी पर एक बढ़िया सी कमेंट्री सामने को आई है। CGI चंद्रचूड़ ने एक टिप्पणी की और सरकार से कहा कि आज तो आप बहुत खुश रहे होंगे। मतलब आर्टिकल 370 पर 20 से ज़्यादा याचिकाकर्ताओं की दलील पूरी होने के बाद अब सुप्रीम कोर्ट में सरकार दलील रख रही है। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने ऐसी बात कही जो सरकार को काफ़ी सुकून दे सकती है। जी हाँ, 35A के प्रावधानों का जिक्र करते हुए CGI ने कहा कि लोगों को प्रमुख अधिकारों से वंचित कर दिया गया था और वंचित लोगों की सुनवाई बिल्कुल नहीं की जा रही थी। आर्टिकल 370 को समाप्त किए जाने के अपने फैसले पर सरकार आज काफ़ी खुश हो गई, क्योंकि एक दर्जन से ज़्यादा याचिकाओं पर सुनवाई के दौरान अब सरकार की बात भी रखी जाएगी, सरकार को भी सुना जाएगा। जस्टिस चंद्रचूड़ ने कुछ ऐसी बात कही है जिससे फैसले की जरूरत और महत्ता समझ में भी आती है। CGI की टिप्पणी से इधर कुछ विपक्षी दल और कश्मीर के नेता इस फैसले के लिए सरकार को घेरते रहे। 28 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ ने कहा कि संविधान के अनुच्छेद 35A ने जम्मू कश्मीर में रहने वाले लोगों को कुछ प्रमुख संवैधानिक अधिकार से वंचित कर दिया था। उन्होंने ये भी कहा कि अवसर की समानता और राज्य सरकार में रोजगार और जमीन खरीदने का अधिकार, ये सब अनुच्छेद नागरिकों से छीनता है, क्योंकि जम्मू कश्मीर के निवासियों के पास विशेष अधिकार हैं और गैर निवासियों को बाहर रखा गया है। चीफ जस्टिस केंद्र सरकार के उस रुख पर भी सहमति जताई कि भारतीय संविधान एक ऐसा दस्तावेज है जो जम्मू कश्मीर के संविधान से कई गुना ऊपर है, उसकी वैल्यू कुछ और है, क्योंकि ये 140 करोड़ लोगों का संविधान है। केंद्र केंद्र में उसने अपना तर्क रखा। अनुच्छेद 370 रद्द नहीं होने पर जम्मू कश्मीर के लोगों को सरकार की कल्याणकारी योजनाओं का फ़ायदा नहीं मिल पा रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने भी माना कि जम्मू कश्मीर के लोगों को विशेष अधिकार दिए गए, जिसके कारण देश के बाकी लोग मूल अधिकारों से वंचित रह गए। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा कि धारा 35A ने लोगों के मूल अधिकार छीने हैं। और आपको बता दें कि अनुच्छेद 370 पर भी बहस के साथ साथ 35A पर भी बातचीत चल रही है। जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले अनुच्छेद 370 को निरस्त करने को चुनौती देने वाली कई याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हुई थी। हम सब जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से सरकार के लिए बहुत अच्छी खबर आई। हम ये भी जानते हैं कि सरकार ने अगस्त 2019 में ही अनुच्छेद 370 के साथ 35A को समाप्त कर दिया था। आर्टिकल 35A के तहत जम्मू कश्मीर के विधानमंडल को स्थायी निवासियों को परिभाषित करने, उन्हें रोजगार, अचल संपत्ति और निपटारे के मामले में विशेष अधिकार और विशेषा अधिकार प्रदान करने की अनुमति दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को स्पष्ट लहजे में कहा कि 2019 में जम्मू कश्मीर से खत्म की गई धारा 35A ने देश के बाकी हिस्सों में रहने वाले नागरिकों के मूल अधिकारों को छीना था, और ये अधिकार काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। आर्टिकल 35A जम्मू कश्मीर विधानसभा को राज्य के स्थायी निवासी की परिभाषा तय करने का अधिकार देता था। जम्मू कश्मीर के नागरिकों को कुछ खास अधिकार मिले। 1954 में इसे राष्ट्रपति के आदेश के माध्यम से संविधान में जोड़ा गया था। 1956 में जम्मू कश्मीर का संविधान बनाया गया था और इसमें स्थायी नागरिकता की परिभाषा
तय की गई थी। इस संविधान के अनुसार स्थायी नागरिक वही है जो 14 मई 1954 को राज्य का नागरिक रहा और कानूनी तरीके से राज्य में अचल संपत्ति खरीदी हो। इसके अलावा वह शख्स जो 10 वर्षों से राज्य में रह रहा हो, 1 मार्च 1947 के बाद राज्य से माइग्रेट होकर चले गए हों, लेकिन प्रदेश में वापस रीसेटलमेंट परमिट के साथ आए हों। सबसे बड़ी बात तो ये है, ये खटक रही है कि जम्मू कश्मीर के संविधान के मुताबिक राज्य के स्थायी निवासी की परिभाषा में किसी भी तरह के बदलाव के अधिकार वहाँ की विधानसभा को ही था। वह 2/3 बहुमत से इसमें संशोधित कर सकती थी। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दलील दी कि 35A ने जम्मू कश्मीर के लोगों को अधिकार दे दिए हैं, जैसे वहाँ सरकारी नौकरी वहीं के लोगों को मिलेगी, जमीन वहीं के लोग खरीद सकते हैं। क्या इससे देश के बाकी के लोगों के अधिकार प्रभावित नहीं हो रहे? सरकार ने जब अपना पक्ष रखा तो उसने कहा कि 35A ने जम्मू कश्मीर के लोगों को इतने अधिकार दे दिए कि बाहर के लोगों को कोई, लेकिन हम जानते हैं अनुच्छेद 19 में किसी नागरिक को कहीं भी रहने का अधिकार है और जम्मू कश्मीर के बाकी हिस्सों में रहने वाले लोग वंचित रह जाते हैं। आपको बताएं, चीफ जस्टिस ने पूछा कि प्रस्तावना में जो सेकुलर और समाजवाद शब्द जोड़ा गया था, क्या वह जम्मू कश्मीर के लोगों पर लागू नहीं होता? सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि 42वें संविधान संशोधन के बाद समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं किए गए, यहाँ तक कि अखंडता शब्द भी वहाँ नहीं था, मौलिक कर्तव्य भी वहाँ नहीं थे जो भारतीय संविधान में मौजूद हैं। सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि 35A के प्रावधानों के तहत दशकों से काम कर रहे सफाई कर्मचारियों जैसे लोगों को जम्मू कश्मीर के स्थायी निवासियों की तरह समान अधिकार नहीं हैं। यह भेदभाव 2019 में प्रावधान निरस्त होने के बाद